भाइयों बहनों, मैं आज यहां से सीधा सीधा पाकिस्तान की आवाम से बात करना चाहता हूं। मैं पाकिस्तान के उन छोटे छोटे बालकों से बात करना चाहता हूं। क्या कारण है कि हिंदुस्तान दुनिया में सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करता है और आपके हुक्मरान टेररिस्टों को एक्सपोर्ट करते हैं? क्या कारण? खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।